मास्क लगाना अनिवार्य है। यार लाइट ना होता है, लाइट या तेज करो, लाइट तेज है। बोलू यार कुछ बोला पूरा ले लो। चढ़ाई हुई थी किस उम्र से 2 घंटा बाद है दिन में कितना भी चलो कम। ये देखिए भाइयों, ये यहाँ गोरखपुर चिड़ियाघर का पार्क है, ये ड्राइंग बनाया गया है। यहाँ पर देखिए चेकिंग होता है, सबका बैग एंट्री का है। और प्रिंस बाबू हाईटेक आ गए हैं, देखिए गोरखपुर चिड़ियाघर में। चलिए हम आपको घुमाते हैं चिड़ियाघर। बोलू बाबू दिखाएंगे हर जगह हम लोगों को। लाजवाब लगा रहे यार। टॉयलेट व्यवस्था का चलो ठीक है। हाँ सब स्टार्टिंग पहले तब एक मचान बनाओ। अच्छा कौन जानवर बा इनमें कौन जानवर बा? भाई घुमाए वाला गाड़ी देखो, ले जाई ये अलग चार्ज है भाई बाबू। इनमें कौन जानवर देखो मर देखो चलो। सब देखो मोर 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 भाई में ये देखिए ये देखो क्रिकेट जाता ये तो बाहर काहे घुमाता मेरे देख। पहला जा कहां गए मोबाइल में होगा छोड़ाई दे नहीं अंदर होंगे तो से साथ लोग